Hello, Namaskar. This is Simran Singh. Welcome to NCERT's live interaction. You all are watching us on PM eVidya channel number 10, or you might also connect with us through our YouTube channel that you all are well aware of. It is NCERT official. Now, at this particular timing, we have brought to you a session of social science. Well, it is for class 10. All our viewers could be a part of it. It's a general topic and its understanding is the need of the hour in the current political distribution power system. So, we are talking about federalism. And to make this learning process and this term more easy for all our viewers, we are also joined by an expert. Let me introduce him to you. We have with us Mr. Sushil Kumar. Namaskar, sir. नमस्ते मैडम. वेलकम टू एनसीईआरटी. चैनल देखने वाले सभी बच्चों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार. जी सर. सर इज पीजीटी हिस्ट्री, करंटली सर्विंग एट केवीसी केवी आसनसोल कोलकाता रीजन, हैज जॉइंड इन फ्रॉम वेस्ट बंगाल. व्यूअर्स, इफ यू हैव एनी ऑफ द क्वेश्चन, सो फील फ्री टू रीच आउट टू अस एट दिस मेल आईडी दैट इज देयर ऑन योर स्क्रीन. इट इज dth.class10@cit.nic.in. Apart from that, you can also dial our contact number, that is 8800440559. Any of your queries remains unanswered, give us a call at this number and we are there for you. So, Sushil sir, let's get started with this session and inform our audience about the very basic meaning of this term, that is federalism. Yeah, ma'am. Thank you. And dear students, once again, a very warm welcome to all of you in the Political Science of Class 10th, Chapter 2nd. Dear students, in the Chapter 1st of the Political Science, you have already read about the term power sharing. And what you found there, that each and every country, maybe their size is big or their size is small, they need some sort of power sharing. वहाँ किसी न किसी form में power sharing की आवश्यकता होती है. And there also you have read about that there are various form of power sharing. Among all this form of power sharing, one very important form of power sharing is federalism. And this form of power sharing is also known as vertical level of power sharing. So in this session, today we will discuss the meaning and the types of federalism, features of federalism, and then also we'll try to know why India should be known as a federal country. Because in Indian constitution there is nowhere it is mentioned that India is a federal country. So we will try to evaluate it, is it India a federal country. So let's begin. Aaiye hum shuruaat karte hain federalism ke bare mein samajhne ke liye. Federalism ka matlab, उसके प्रकार, उसकी विशेषताएं एंड भारत को क्यों एक फेडरल कंट्री कहना चाहिए, इसे भी समझने का प्रयास करते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल, स्टार्टिंग विद द मीनिंग ऑफ फेडरलिज्म. स्टूडेंट्स, फेडरलिज्म इज अ सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट इन विच द पावर इज डिवाइडेड बिटवीन अ सेंट्रल अथॉरिटी एंड वेरियस कंस्टिट्यूएंट यूनिट ऑफ द कंट्री. व्हाट इट मीन्स, it means there will be a central authority that will work for the entire nation, and there will some other constituent unit, there will be some small units that is being explained in the constitutions. So the power will be divided between all these constituent units and the central authority. Usually a federation has two levels of government. One is the government for the entire country that is usually responsible for a few subjects of common national interest. जब हम फेडरेशन की बात करते ही हैं, तो इसमें मुख्य रूप से दो लेवल्स होते हैं. एक ऐसी लेवल होती है सरकार की जो पूरे देश के लिए, विच वर्क्स फॉर द एंटायर कंट्री, एंड दैट इज यूजुअली रिस्पॉन्सिबल फॉर ए फ्यू सब्जेक्ट्स ऑफ कॉमन नेशनल इंटरेस्ट. व्हाट इट मींस, ऐसे विषय पे काम करती है जो पूरे राष्ट्र के लिए कॉमन होता है, पूरे देश के लिए आवश्यक होता है. जैसे डिफेंस के इश्यूज हैं, जैसे बैंकिंग के इश्यूज हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस के इश्यू हैं, ऑल दिस सब्जेक्ट्स कम अंडर द नेशनल इंटरेस्ट इन विच ओनली द सेंट्रल गवर्नमेंट हैज पावर टू एक्सिक्यूट. द अदर्स आर
The government at the level of provinces or the states that look after much of the day-to-day administering of their state. Central government के बाद जो दूसरी constituent unit होती हैं उन्हें हम state government भी कहते हैं या provincial government भी कहते हैं और इनका जो मुख्य काम होता है अपने राज्य में राज्य के लोगों की मोटे तौर पे जो day-to-day जो वर्क से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स हैं उनका सॉल्यूशन करना या उनसे जुड़े हुए मुद्दों पे कानून बनाना उन पे कार्य करना एंड व्हाट इज इंटरेस्टिंग इन द फेडरलिज्म बोथ दीज लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट एंजॉय देयर पावर इंडिपेंडेंट टू द अदर और ये जो पावर का डिस्ट्रीब्यूशन है इन दोनों लेवल दोनों टीयर जो गवर्नमेंट की है उसमें वो अपने पावर को कुछ हद तक इंडिपेंडेंटली एंजॉय करते हैं. Now, see, almost there are 200 countries in the world which claim themselves as a democratic country. लगभग आज के डेट में देखें तो 200 देशों में लगभग मतलब दुनिया के लगभग सभी देशों में एक होड़ सी चली है अपने आप को लोकतांत्रिक बताने की और लगभग 200 देश ऐसे हैं भी जिन्हें हम डेमोक्रेटिक कह सकते हैं. But still, being a democratic country, they are not the federal. डेमोक्रेटिक तो है लेकिन फेडरल नहीं है. इसका मतलब क्या है कि डेमोक्रेटिक कंट्रीज में भी जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर होता है वो दो तरीके का होता है. वन इज नोन एज यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड सेकेंड इज नोन एज फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल विल ट्राई टू अंडरस्टैंड द डिफरेंसेज बिटवीन यूनिटरी सिस्टम एंड द फेडरल सिस्टम एंड देन विल सी कि इन विच कंट्रीज इन हाउ मेनी कंट्रीज फेडरल सिस्टम इज बीइंग प्रैक्टिस इसके बारे में भी बात करेंगे हम और उसको भी हम दिखाने की कोशिश करेंगे. अंडर द यूनिटी सिस्टम देयर इज ओनली वन लेवल ऑफ गवर्नमेंट. जब हम यूनिटी सिस्टम की बात करते हैं तो वहां पे सरकार का केवल एक टीयर होता है एक लेवल होता है. व्हाट इट मींस दे आर नॉट सब यूनिट. क्या वहां पे सब यूनिट्स नहीं होते और अगर सब यूनिट्स नहीं होते तो वहां पे सरकार कैसे काम करती है. इट इज अगेन ए बर्निंग क्वेश्चन. सो यू मस्ट अंडरस्टैंड देयर मे बी सब यूनिट्स क्योंकि कोई भी देश हो छोटा भी देश हो उनको चलाना इतना आसान नहीं है. सो वहां पे भी पावर शेयरिंग है वहां पे भी सब यूनिट्स हैं बट दीज सब यूनिट्स आर नॉट इंडिपेंडेंट दे आर सबोर्डिनेट टू द सेंट्रल गवर्नमेंट. वो सेंट्रल गवर्नमेंट के सबोर्डिनेट होते हैं उनके अधीन होती है एंड इट इज द सेंट्रल गवर्नमेंट विच कैन पास ऑन ऑर्डर्स टू द प्रोविंशियल और द लोकल गवर्नमेंट. और यही कारण है यहाँ पे जो छोटे यूनिट्स होते हैं यहाँ पे अगर स्टेट गवर्नमेंट होती है यहाँ पे अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स होती हैं या लोकल गवर्नमेंट्स होती हैं तो उनके लिए आदेश पास करने का काम सेंट्रल गवर्नमेंट ही कर सकती है वो इंडिपेंडेंट डिसीजंस नहीं ले सकती. जस्ट द अपोजिट ऑफ द यूनिटरी सिस्टम इट इज द फेडरल सिस्टम. इन ए फेडरल सिस्टम ऑलरेडी वी हैव रेड द सेंट्रल गवर्नमेंट कैन नॉट ऑर्डर द स्टेट गवर्नमेंट टू डू समथिंग. यहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट जो स्पेसिफिक सब्जेक्ट स्टेट गवर्नमेंट के अंदर में आती हैं, उनके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर नहीं दे सकती. स्टेट गवर्नमेंट के अपने कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं अपने कुछ पावर और अथॉरिटीज होती हैं और उसके लिए उन्हें सेंट्रल गवर्नमेंट को जवाब देने की आवश्यकता नहीं है. दे आर नॉट आंसरेबल टू द सेंट्रल गवर्नमेंट. बोथ दीज गवर्नमेंट आर सेपरेटली आंसरेबल टू द पीपल और यही कारण है कि दोनों सरकार अपने अपने स्पेसिफिक मैटर्स में वो पीपल के लिए डायरेक्टली आंसरेबल होती हैं अपने अपने सब्जेक्ट्स पे उनको जनता के बीच में जवाब देनी पड़ती है. स्टेट इश्यूज पे स्टेट गवर्नमेंट को जवाब देनी पड़ती है सेंट्रल इश्यूज पे सेंट्रल गवर्नमेंट को जवाब देनी पड़ती है. तो दीज आर द मेजर डिफरेंसेस बिटवीन द यूनिटरी सिस्टम एंड द फेडरल सिस्टम. नाउ let us start to discuss the key features of federalism. So already during definition a few points have been discussed. One of them already we have discussed that there are two or more levels or tiers of government. जब हम federal government की बात करते हैं या federalism की बात करते हैं हमने definition में भी पढ़ा है कि
फेडरल गवर्नमेंट में दो या दो से ज्यादा लेवल की गवर्नमेंट हो सकती है, या इसे टीयर भी कहा जाता है। डिफरेंट टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट गवर्न द सेम सिटीजंस, बट ईच टीयर हैज इट्स ओन ज्यूरिसडिक्शन इन स्पेसिफिक मैटर्स। बच्चों, इसे समझना बहुत जरूरी है एंड आई थिंक इट नीड प्रॉपर अटेंशन फ्रॉम ऑल ऑफ यू। आप देखिए, ये जो दोनों जो सरकारें होती हैं, शासन किस पे करती हैं, उनके लिए जनता कौन होती है, उनके लिए नागरिक कौन होते हैं, एक ही होते हैं। सपोज आप एग्जांपल ले लीजिए किसी भी स्टेट का, यूपी का, बिहार का, वेस्टर्न बंगाल का, वेस्ट बंगाल का, आप देख लीजिए। वेस्ट बंगाल में जो स्टेट गवर्नमेंट होंगी उनकी एक सरकार होगी, लेकिन वो शासन किन पे कर रही है, वेस्ट बंगाल के लोगों पे शासन कर रही है। इसी तरह सेंट्रल गवर्नमेंट पूरे देश में शासन कर रही है, तो वेस्ट बंगाल पे भी सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रभाव, सेंट्रल गवर्नमेंट का शासन है। तो जनता तो वही है, सिटीजंस वही है, केवल जो सब्जेक्ट मैटर है, जो ज्यूरिसडिक्शन है, वो चेंज हो जाता है। स्टेट गवर्नमेंट का वेस्ट बंगाल के लोगों का जो पे जो ज्यूरिसडिक्शन होगा, दैट विल बी द डिफरेंट फ्रॉम द सेंट्रल गवर्नमेंट ऑन स्पेसिफिक मैटर्स। एंड The jurisdictions of the respective levels of the government are specified in the constitution. So, who will decide what are the jurisdictions? Which subjects will come under the state government? Which subjects will come under the national government? Is it randomly decided? Is it decided by the central government? No. These are specified in the constitution. And what it is decided in the constitution have to follow both two levels of the government, the state government and central government too. The fundamental provisions of the constitution cannot be unilaterally changed by one level of government. और यही हमारे संविधान, यही जो है फेडरलिज्म की एक विशेषता है कि जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में डिस्क्राइब्ड है फेडरलिज्म की विशेषताएं, उसे कोई भी एक लेवल की सरकार चेंज नहीं कर सकती। स्टेट के इश्यूज भी हो, कुछ ऐसे पर्टिकुलर इश्यूज जो स्टेट गवर्नमेंट उसको खुद से चेंज, जो कॉन्स्टिट्यूशन में डिस्क्राइब्ड है, स्टेट गवर्नमेंट चेंज नहीं कर सकती, और ना ही सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी मर्जी से या अपनी अथॉरिटी से किसी सब्जेक्ट स्टेट के सब्जेक्ट पे कंट्रोल कर सकती है। नाउ व्हाट विल हैपन व्हेन देयर विल बी एनी डिबेट, व्हेन देयर विल बी एनी कंफ्यूजन, इट विल बी द जुडिशियरी, इट विल बी द कोर्ट्स विच इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन and the power of different levels of government if there is any debate or confusion. अगर कहीं कोई conflict हो जाता है state और center के बीच में subject पे authority को लेके, कभी कोई समस्या होती है, तो इसमें basically यहाँ पे coach है जो इस पे decision अक्सर देती है। और आप देखेंगे खासकर union territories के मामले में ये problem अक्सर उभर के सामने आती है। दिल्ली में ये particular problem आपको अक्सर देखने को मिलेगी, अगर आप news से रिलेटेड है, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, तो आप अक्सर देखेंगे दिल्ली में जो भी गवर्नमेंट होती है उनकी सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ अक्सर एक ओपिनियन सब्जेक्ट मैटर के अथॉरिटी को लेकर एक कॉन्फ्लिक्ट सी होती रहती है कि किनके पास कौन से पावर है। और इसमें जुडिशरी है जो अपने डिसीजन सुनाती है और जिनको दोनों सरकारों को मानना पड़ता है। नाउ सोर्सेस ऑफ रिवेन्यू फॉर ईच लेवल ऑफ गवर्नमेंट are clearly specified to ensure its financial autonomy. और बच्चों ये समझना बहुत जरूरी है कि ना केवल political executive powers की ही बात करें, बल्कि दोनों सरकारों के अपने financial sources भी हैं, financial autonomy भी हासिल है इनको, ताकि वो अपने अपने subject matter पे सही तरीके से काम कर सके। And finally, ये जो key features हैं, इन key features का जो बेसिक जो ऑब्जेक्टिव है, इट इज ड्यूअल ऑब्जेक्टिव। फर्स्ट, टू सेफगार्ड एंड प्रमोट यूनिटी ऑफ द कंट्री, ताकि देश की यूनिटी बची रह सके, प्रमोट हो सके, सुरक्षित रह सके, और साथ ही साथ जो रीजनल डाइवर्सिटी है उसको भी अकोमोडेट कर सके। अब खासकर देखिए भारत जैसे देश में फेडरलिज्म का होना कितना जरूरी है, विच इज मल्टी डाइवर्स कंट्री। आप किसी भी बात को ले लीजिए, कास्ट, रिलीजन, किसी भी तरह के मैटर पे बात करें आप, यहाँ पे आपको डाइवर्सिटी, लैंग्वेजेस, यहाँ पे आपको डाइवर्सिटी
बहुत देखने को मिलेगी और इसका यही मेन ऑब्जेक्टिव है कि एक तरफ वो देश को यूनाइटेड भी करता है, दूसरी तरफ से रीजनल डाइवर्सिटी को अकोमोडेट भी करता है। नाउ बच्चों, कई सारे देशों में फेडरलिज्म है पर द वे ऑफ प्रैक्टिस ऑफ फेडरलिज्म इज डिफरेंट इन डिफरेंट कंट्रीज एंड ऑन अकॉर्डिंग टू दिस वे देर आर टू वेज अकॉर्डिंग टू विच फेडरेशन इज बीइंग प्रैक्टिस। सो देर आर टू टाइप्स ऑफ फेडरेशन, वन इज नोन एज कमिंग टूगेदर फेडरेशन, सेकेंड इज नोन एज होल्डिंग टूगेदर फेडरेशन। वॉट विल सी इन कमिंग टूगेदर फेडरेशन? In this type of federation, independent states come together to form a bigger unit. तो जितने भी राज्य हैं वो independent होते हैं, सभी के अपने constitution होते हैं, लेकिन वो national security के लिए, sovereignty की security के लिए क्या करते हैं, एक साथ मिलकर आते हैं और एक बड़ी unit का निर्माण कराते हैं, करते हैं, which is known as coming together federation. In this type of federation, all the state have almost equal power to the central government. यहाँ केंद्र और राज्य की शक्तियाँ लगभग बराबर होती हैं। By pooling sovereignty and retaining identity, they increase their security. यानी अपनी security, अपनी sovereignty को बचाए रखकर वो national identity को भी बचाए रखते हैं, ताकि उनकी सिक्योरिटी लगातार बढ़ती रहे, उनके सिक्योरिटी पे किसी तरह की खतरा ना आए। यूएसए, ऑस्ट्रेलिया एंड स्विट्जरलैंड आर द बेस्ट एग्जांपल ऑफ कमिंग टुगेदर फेडरेशन। वेल द सेकेंड टाइप ऑफ फेडरेशन इज होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन। एज यू कैन सी द नेम होल्डिंग टुगेदर, दैट मीन्स टाई अप करके रखना, बांध करके रखना। Large country decides to divide its power between states and the center. बड़े बड़े देश जितने भी होते हैं लगभग सभी देश क्या करते हैं, अपने powers को बांटते हैं states और center के बीच में। लेकिन यहाँ पे जो central government होती है वो ज्यादा powerful होती है। There is only one constitution according to the entire country rule. State does not have their own constitution. In this federation, पावर इज नॉट इक्वली डिवाइडेड इन वेरियस यूनिट्स। यानी पावर जो है यहाँ पे बराबरी से नहीं बटा होता है, इवन डिफरेंट स्टेट्स को भी अलग अलग स्टेटस का दर्जा मिला होता है। इंडिया, स्पेन एंड बेल्जियम आर द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ होल्डिंग टूगेदर फेडरेशन। नाउ थ्रू दिस मैप वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ मेनी कंट्रीज आर इन द वर्ल्ड which practice the federalism. See, it is very interesting data. Almost in 192 democratic countries, only 25 countries are practicing federal political system. But the another fact is very interesting. Among these 25 countries of, among 200 countries, only 25 countries are federal. But these 25 countries are having 40% of the entire world's population. It suggests that most of the large countries of the world are federations. Yani, बड़े बड़े देश जितने भी हैं दुनिया के वो फेडरलिज्म को प्रैक्टिस करने करते हैं या प्रयास करते हैं कि वहां फेडरेशन बरकरार रह सके। आप देख सकते हैं रसिया, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, ब्राजील, अर्जेंटीना, यूएसए, कनाडा, इस तरह की जितने भी बड़ी कंट्रीज हैं सभी जो है फेडरलिज्म को प्रैक्टिस कर रहे हैं। यानी 40% आबादी पे में जो है वाले देशों में जो है फेडरेशन काम कर रहा है। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर टूडे, व्हाट मेक्स इंडिया फेडरल कंट्री। हमने बहुत सारी विशेषताओं के बारे में बात करी, अब इनमें से कौन सी विशेषताएं भारत में भी पाई जाती हैं? भारत में ऐसा क्या स्पेसिफिक है जो लगता है कि भारत भी एक फेडरल कंट्री है? सर, बिफोर प्रोसीडिंग इन द सेशन आई वुड जस्ट लाइक टू इन्फॉर्म यू दैट वी आर लेफ्ट बाय द लास्ट 5 मिनट्स, सो आई रिक्वेस्ट यू टू प्लीज बी क्विक। या मैम, लास्ट फ्यू पॉइंट्स आर लेफ्ट ओनली। ऑलराइट, सो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स, यू मस्ट नो द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया declare India as a union of states
Nowhere in the constitution it is declared that India is a federation. But although it did not use the word federation, the Indian Union is based on the principle of federalism. भले ही इनके लिए फेडरेशन शब्द का प्रयोग नहीं किया गया हो, लेकिन जब हम इंडियन फेडरेशन की इंडियन यूनियन की विशेषताओं को देखते हैं तो व्हाट विल फाउंड इट इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल्स ऑफ फेडरलिज्म. सो सी व्हाट आर दिस प्रोविजंस ऑफ इंडियन यूनियन विच सजेस्ट दैट इंडिया इज ऑल्सो अ फेडरल कंट्री. द कॉन्स्टिट्यूशन ओरिजिनली प्रोवाइडेड फॉर ए टू टियर सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट, द यूनियन गवर्नमेंट और द सेंट्रल गवर्नमेंट representing the union of India and the state government. हमारे constitution में इस तरह की व्यवस्था की गई है जहां two tier system है, एक union government form किया गया है, एक central government form किया गया है जो एक union बनाता है जिसमें national government और state governments दोनों शामिल होती है. Later a third tier of federalism was also added in the form of panchayats and municipalities. इसके अलावा यहाँ पे लोकल गवर्नमेंट्स की भी प्रोविजन की गई है. पंचायत चुनाव होते हुए अक्सर देखा होगा अपने गांव में, शहरों में आपने म्यूनिसिपैलिटीज का चुनाव होते हुए अक्सर देखा होगा. इट इज मोर डिवीजन ऑफ पावर इन इंडिया जो दर्शाता है कि हम फेडरलिज्म की विशेषताओं को अडॉप्ट किए हुए हैं. एज इन एनी फेडरेशन दिस डिफरेंट टायर्स enjoy separate jurisdiction. जैसा कि मैंने पहले ही बताया, भले ही federation शब्द का प्रयोग नहीं किया गया हो, लेकिन इसके बावजूद जब हम evaluate करते हैं, तो what we found कि हमारे state governments के separate powers हैं और central government के separate jurisdiction हैं और दोनों अपने अपने level को enjoy करते हैं. The constitution clearly provided a threefold distribution of legislative powers between the union government and the state governments. एक थ्री फोल्ड डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है लेजिस्लेटिव पावर्स का, और जो उसको यूनियन गवर्नमेंट्स भी मानती है, स्टेट गवर्नमेंट्स भी उस थ्री फोल्ड डिस्ट्रीब्यूशन को स्वीकार करती हैं या एक्सेप्ट करती हैं. एंड एट लास्ट सम अदर नॉर्म्स ऑफ इंडियन फेडरेशन. इसके अलावा भी कुछ ऐसी विशेषताएं हैं जो पावर शेयरिंग के इस फॉर्म को जस्टिफाई करती हैं या इसको सही ठहराती हैं कि इंडिया एक फेडरेशन है. सी besides this distribution of power between the center and the state, there are some other areas which are too small to become an independent state but which could not be merged with any of the existing states. dekhiye jaise ki hum jante hain india mein hum dekh sakte hain aap central government ke alawa aaj hamare yahan 28 states hain, lekin iske alawa bhi kuch aise इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं, ठीक है, जो बहुत छोटे हैं साइज में और इनको इंडिपेंडेंट स्टेट्स नहीं, स्टेट्स के रूप में नहीं देखा सकता, इनको इंडिपेंडेंट स्टेट्स नहीं कहा जा सकता, लेकिन इसके बावजूद उन्हें दूसरे राज्यों के साथ मर्ज नहीं किया जाता. ऐसे एरिया जैसे आप देख सकते हैं चंडीगढ़ है, लक्षद्वीप है, कैपिटल सिटी ऑफ दिल्ली है, या न्यूली फॉर्म आप देख सकते हैं लद्दाख है. ये सभी एरिया जो है स्टेट भले ही ना कहलाते हैं, बट दिस आर नोन एज द यूनियन टेरिटरीज एंड दीज टेरिटरीज डू नॉट हैव द पावर ऑफ स्टेट. इनके पास राज्य सरकारों की तरह शक्तियां नहीं है. द सेंट्रल गवर्नमेंट हैज स्पेशल पावर्स इन रनिंग दीज एरियाज, यानी इन राज्यों में जो यूनियन टेरिटरीज है इनमें सेंट्रल गवर्नमेंट को स्पेशल पावर्स दिए होते हैं चलाने के. इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स हैं. It is not easy to make changes to power sharing arrangement between center and states. देखिए इंडियन फेडरलिज्म की एक खास विशेषता और है कि जो भी पावर शेयरिंग का अरेंजमेंट सेंटर और स्टेट्स के बीच में किया गया है, इसे आसानी से नहीं बदला जा सकता. इवन पार्लियामेंट कैन नॉट ऑन इट्स ओन चेंज दिस अरेंजमेंट. हमारा पार्लियामेंट भी अपने आप खुद से इस बदलाव को स्वीकृति नहीं दे सकता, ये बदलाव नहीं कर सकता. एनी चेंज टू इट, यानी अगर हमें कोई बदलाव करना है इन प्रोविजंस में, देन हैज टू बी फर्स्ट पास्ड बाय बोथ द हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट. सो पहले संसद के दोनों सदनों में, लोकसभा और राज्यसभा में, से पास होना पड़ेगा 2/3 मेजोरिटी से. देन इट हैज टू बी रेटिफाइड बाय द लेजिस्लेटिव ऑफ एटलीस्ट हाफ ऑफ द टोटल स्टेट. And with that, I think we have come to an end of this session. Last point, ये चल रहा last है.
सो इसे आप जितने भी राज्य हैं आधे से ज्यादा राज्यों की भी स्वीकृति प्राप्त करनी होती है. सो दीज ऑल आर द नॉर्म्स ऑफ इंडियन फेडरेशन एंड दिस इज ऑल इन दिस सेशन. Thank you so much for explaining these different concepts of federalism. And as you just mentioned that the term federal has not been mentioned anywhere in black and white, I have a single question. You could answer that in yes or no. Could we call India a federal country? Yeah, ma'am. Definitely, we can say India is as a federal country. All right. Although it is not mentioned a federal country, it is mentioned the union of states. But we can say India is a federal country. Thank you so much for making this entire learning process and the session based on federalism so easy for all our viewers. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you to all the viewers who have joined. Yeah, thank you. Thank you to all the viewers who have joined with us in this particular session. Stay connected to NCRT. We'll be back with our upcoming session just in few minutes. Namaskar.